मिनिमम सपोर्ट प्राइस. क्या होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस? मिनिमम सपोर्ट प्राइस इज द प्राइस अनाउंस्ड बाय द गवर्नमेंट, बिकॉज द गवर्नमेंट द FCI परचेसेस वीट एंड राइस फ्रॉम द फार्मर. व्हाई डू वी नीड फूड सिक्योरिटी? We need food security because the poorest section of the society remain food insecurity at all times. People above poverty line also feel food insecurity in the time of natural calamities like. Okay. Ha, gentlemen, what's your good name? Sir, my name is Aryan Jain. Aryan, तो जैन साहब मुझे बताइए कि क्या टॉपिक है आपका? Sir, working of institution. Working of? Institution. Working of institutions. What is permanent executive and political executive? Sir, permanent executives are those executives that appointed for a specific time period. In that became a civil services and civil services. And political executives are those which are elected by the people and appointed for a specific time period. Okay. Can you give me an example? Yes, sir. Just IPS and IAS are becoming the category of permanent executives, and the MPA, MLS are becoming the category of. Become kya? Are in the category of political. Okay. Yes. Two houses of parliament. What are those two houses of parliament? Sir, parliament. The Indian Constitution divide the power of parliament into two houses. They are in two parts. They are called houses and chambers. One is Lok Sabha, the Council of Peoples, and the members are directly elected by the peoples in Lok Sabha. And in Rajya Sabha, the members are indirectly elected by the peoples. Rajya Sabha? Yes, sir. Okay. How many members are there in Lok Sabha? Sir, in Lok Sabha currently, the members are 543, okay. And in Rajya Sabha, 233. Okay, what is the name of our Prime Minister? Sir, Mr. Narendra Modi. Does he belong to, he belong to which Sabha, Raj Sabha or Lok Sabha? Sir, he's belong to Lok Sabha. Belong to Lok Sabha. Why he belong to Lok Sabha? Sir. Because he is elected by the people. Yes. He is the MP of Varanasi. He is member of parliament from Varanasi. Okay. What's your topic? Food security. Food security. How will you define food security? Food security is secured by the government through the poor person which is not able to. आप क्या बोल रहे हैं? आपको मतलब मिलिंग पता है? पता क्या बोल रहे हैं आप? थ्रू द पुअर पीपल. वापस से आप सोच करके ठीक से बोलो क्या बोल रहे हो. हाँ, द फूड सिक्योरिटी, फूड, द गवर्नमेंट सिक्योर द फूड फॉर द पुअर पीपल्स. द पुअर पीपल्स आर फूड इनसिक्योर इन द टाइम ऑफ ड्रॉट, tsunami, etc. So the government secured the food for the. Okay, what is PDS? PDS refers to the system through which the government, the FCI, Foods Corporation of India, procured the wheat and rice for the farmers at the pre-announced price. From the farmers, okay. Yes. From the farmers. What is full form of MSP? Minimum support price. क्या होता है मिनिमम सपोर्ट? मिनिमम सपोर्ट प्राइस इज द प्राइस अनाउंस्ड बाय द गवर्नमेंट, बिकॉज द गवर्नमेंट द FCI परचेसेस वीट एंड राइस फ्रॉम द फार्मर एट द प्री अनाउंस्ड प्राइस. तो ये जो MSP होती है, मार्केट प्राइस ज़्यादा होती है कम होती है? सर यूजुअली सर उसके जब सीजन जो होता है, जब वो उसकी जो प्राइस होती है उससे अगर किसान को कुछ फ़ायदा होगा तो गवर्नमेंट इसीलिए उनसे खरीदती है. नहीं नहीं, हाँ सीजन में जो प्राइस रहती है उससे गवर्नमेंट ज़्यादा तय करती है कि कम तय करती है? सर लगभग ज़्यादा, थोड़ा बहुत ज़्यादा ही करती है ना. क्यों सर? ताकि फार्मर्स उनके पास ही आकर उनको वो प्रोवाइड करें. मतलब वो फार्मर जो है यदि कोई मार्केट में उस रेट में खरीद रहा हो तो ठीक है, नहीं खरीद रहा हो तो गवर्नमेंट को भेज दें.
अब गवर्नमेंट को बेचेंगे तो क्या होगा, गवर्नमेंट के पास क्या होगा? सर वो स्टॉक को इकट्ठा करेंगे और जैसे और उसको क्या बोलते हैं अपन, उसको बफर स्टॉक। वेरी गुड। ओके व्हाट इज योर टॉपिक? सेफ फूड सिक्योरिटी। आपका भी फूड सिक्योरिटी है, ठीक है, आपको सवाल पूछना है। सो संजना, व्हाट इज फूड सिक्योरिटी? फूड सिक्योरिटी मींस अवेलेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी टू ऑल पीपल एट ऑल टाइम। ओके, और व्हाई डू वी नीड फूड सिक्योरिटी? वी नीड फूड सिक्योरिटी बिकॉज द पुअरेस्ट सेक्शन ऑफ द सोसाइटी रिमेन फूड इन सिक्योरिटी एट ऑल टाइम। पीपल अबव पॉवर्टी लाइन ऑल्सो फील फूड इन सिक्योरिटी इन द टाइम ऑफ नेचुरल कैलेमिटीज लाइक अर्थक्वेक, ड्रॉट, सुनामी एक्सेट्रा। टू प्रिवेंट ऑल द सिटीजन्स फ्रॉम दिस टाइप ऑफ फूड इन सिक्योरिटी गवर्नमेंट डू फूड सिक्योरिटी। साहब ने पूरा रट रखा है इसको। है जो आप बोल रहे हैं इसका मीनिंग आपको पता है? yes, sir. क्या बोल रही हैं आप? सर जैसे बहुत सारे लोगों को खाना नहीं मिलता है और जो लोग मतलब पॉवर्टी लाइन के ऊपर होते हैं उनको भी कभी कभी जैसे अर्थक्वेक आता है तो फिर फूड खाने को नहीं मिलता है, तो उसके लिए गवर्नमेंट है ना पहले से फूड अपने पास जमा करके रखती है, तो वो ऐसे मतलब गवर्नमेंट रिजर्व करके रखे है ना जी, फूड कॉर्पोरेशन। हाँ भाई, गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉर्पोरेशन। ओके, जो गवर्नमेंट जो है इस फूड को जो आप जो बोल रहे हैं कि स्टोर करके रखती है, इसे डिस्ट्रीब्यूट कैसे करती है? पीडीएस द्वारा। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ पीडीएस? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अच्छा, और किस कैसे करती है मतलब पीडीएस में? अब जैसे मान लो कि वहाँ सस्ता मिल रहा है तो वहाँ तो हर कोई चल जाएगा खरीदने, लो अभी हमको दे दो, हमको 50 किलो शक्कर दे दो, हमको कोई बोला 100 किलो शक्कर दे दो। राशन कार्ड, मतलब वो एक पर्टिकुलर रेशियो में दे रेशियो में। और ये कितने टाइप का होता है राशन का? 3 टाइप्स। क्या नेम? योजना फॉर पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, पीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन, एपीएल फॉर अबव पॉवर्टी लाइन। एंड हाउ दिस कार्ड आर एस्टिमेटेड? कैसे डिसाइड होगा कि कौन जो है वो एपीएल में है, कौन बीपीएल में? सर जो पॉवर्टी लाइन के नीचे है वो नहीं, तो वही तो कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन पॉवर्टी लाइन के नीचे? यही आपके क्वेश्चन का जवाब था। पॉवर्टी कैसे डिफाइन होती है? द पर्सन या पीपल दोज आर लिविंग बिलो द पॉवर्टी लाइन। पॉवर्टी लाइन में एक तय कर दिया, इतनी तो कम से कम कमाई होना चाहिए, है ना? आप लोगों के उसको कैलोरीज में डिफाइन कर रखा है, कैलोरीज में भी है एंड वो प्राइस में भी है सर। हाँ, तो वो कि इतना तो व्यक्ति के पास होना ही चाहिए, तो उससे कोई नीचे लेवल पर आ रहा है तो फिर जो है मतलब वो गरीब है, जो अपना खाने के ढंग से इंतजाम नहीं कर पा रहा तो वो गरीब है ही सी। ओके, यस, व्हाट्स योर गुड नेम? सरस्वती पटेल। अरे वाह, सरस्वती सरस्वती, व्हाट इज योर टॉपिक? ड्रेनेज। ड्रेनेज, ओके, व्हाट इज ड्रेनेज? ड्रेनेज मींस, हाँ हिंदी बताओ। ड्रेनेज मतलब एक पर्टिकुलर एरिया का रिवर सिस्टम, कोई भी एक पर्टिकुलर एरिया का। ऐसा पक्का? हिंदी में क्या बोले ड्रेनेज को? हाँ, ड्रेन, ड्रेन मतलब क्या होता है? मिलना, किसी एक रिवर का दूसरी रिवर में मिलना। ऐसा मतलब जैसे कि ये कृष्णा कावेरी गोदावरी ये सब रिवर ड्रेन हो जाती है पेवर बंगाल में। हाँ, तो वही ड्रेन हो जाती है तो बह के जाती है ना। हाँ, हाँ। अच्छा, तो प्रवाह। चलो खैर, हिमालय रिवर और पेनिनसुला रिवर में क्या डिफरेंस है? हिमालयन रिवर आर द रिवर्स विच देयर ओरिजिन फ्रॉम हिमालय एंड पेनिनसुला रिवर्स देयर ओरिजिन फ्रॉम पेनिनसुला। हिमालयन रिवर्स फ्लोज एनुअली, पेनिनसुला रिवर्स फ्लोज नॉन एनुअली। हिमालयन रिवर्स एग्जांपल ऑफ हिमालय रिवर, हिमालयन रिवर्स गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र। हाँ, और पेनिनसुला का शिप्रा और गोदावरी। सॉरी, शिप्रा डायरेक्ट। ओके, यस, व्हाट्स योर टॉपिक? व्हाट? ड्रेनेज। यस सर, ड्रेनेज। टेल मी समथिंग अबाउट ड्रेनेज। ड्रेनेज इज अ टर्म व्हिच रिफर्स टू अ रिवर सिस्टम ऑफ एन पर्टिकुलर एरिया। ओके ओके, तो हाउ मेनी ड्रेनेज सिस्टम्स आर फाउंड इन इंडिया? सर, टू टाइप्स ऑफ ड्रेनेज सिस्टम, हिमालयन रिवर्स एंड पेनिनसुला रिवर। गिव थ्री स्पेसिफिक
वर्ड्स टू द हिमालयन ड्रेनेज सिस्टम? सर, हिमालयन ड्रेनेज सिस्टम्स आर द लॉन्ग्स रिवर्स विच कम्स फ्रॉम द रिवर्स विच कम्स फ्रॉम हिमालयस लाइक गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र. And what is the water source of the Himalayan drainage system? Sir, glacier and rain. Both? Both are. Okay. Where is Brahmaputra is the kis region ki nadi hai? Sir, Himalayan river. And what is the source of the Brahmaputra? Sir, glacier. Glacier? Yes. Origin ka?